हाय दोस्तों, मैं रूपा मिस्त्री। आप देख लो कि हमारे पास जो मैंने कल दिया था कि एक बेबी है, उसने अंडे दिए। तो वो देखो छोटे छोटे बेबी आने लगे। उसके छोटा सा 2 बेबी हुआ, 4 अंडास था, तो उसने 2 बेबी दिया। वो देखो बेबी, तो वो पिक कर लिया उसको। और ये जो 2 है, वो जो हंडी में है, वो 3 अंडे के साथ है। और ये देखो हमारे पहले जो किड थे वो कहाँ पे चला गया। वो जो ग्रे रंग का है ना, वो जो उस कने में, वो है हमारे पहले बच्चे। पहले 4 अंडे दिए थे, तो उसमें एक जो है बर्ड है अभी। उसमें 2 है, उस अंडे में 2 है। उसके अंडे भी अभी फूटने वाले हैं। इसने 2 बजे एक अंडा से बच्चे निकाला और एक 4:30 होगा शायद उस टाइम पे। ओके दोस्तों, उसके पास अभी भी 2 अंडे हैं, तो आप देख सकते हैं। ओके एंड थैंक यू।